जितना मर्ज़ी बड़ा वजीर आज़म हो जितना मर्जी बड़ा वडेरा हो जितना मर्जी बड़ा उसका स्टेटस हो ऊपर से क़बर जितना मर्ज़ी तैयार कर ले अंदर से कबर सब की एक है अंदर पे सब के मामलात उसके अमाल के मुताबिक है कबर का बिछोना सब का एक जैसा है तू दुनिया में जितना मर्जी कर ले तू जितना मर्जी माल दौलत इकट्ठा कर ले कोई भी ऐसा बंदा इस दुनिया में नहीं आया जिसकी कबर इतना बड़ी हो जितना बड़ा उसका घर था नहीं कबर छोटी सी है और कोई भी बंदा ऐसा इस दुनिया में नहीं आया जिसके कबर के मामलात लोगों पर जाहिर किए गए हों, नहीं और कोई भी ऐसा बंदा इस दुनिया में नहीं आया जो मरने के बाद वो बंदे जो उसके मालो दौलत के साथ मोहब्बत करते थे उसके साथ मोहब्बत करते थे मरने के बाद कोई एक भी बंदा उनके काम आया हो कोई भी नहीं काम आया कोई बंदा किसी के काम नहीं आया क्या काम आया हुजूर पाक लिखी सलातम की ज़ात काम आई कुरान काम आया फरमान मुस्तफा काम आया नमाज काम आई तेरे नेक आमाल काम आए जो तूने लोगों के साथ भलाइयाँ की थी वो काम आई बाकी तो कुछ भी काम नहीं आया जब हर चीज का पता है जब हर चीज को जानते हो फिर भी बेवकूफियाँ, हर चीज का इलम रखने के बावजूद भी खुद को गलत साइड पर चलाते हो हर चीज का इलम होने के बावजूद भी आंखें बंद करके बैठ जाते हो कि कोई नहीं जी चल रहा है प्रोग्राम चलने दे जिंदगी चल रही है चलने दे जब खत्म होगी जिंदगी तब देखा जाएगा जब सांसों की डोर टूटेगी तब देखा जाएगा बड़े बड़े ये कहते इस दुनिया से चले गए कि जब आएगी कबर तो देख लेंगे, बड़े बड़े बंदे ये कहते कहते इस दुनिया से चले गए खुदाई का दावा करने वाले भी चले गए नबूवत का दावा करने वाले झूठे लईन भी इस दुनिया से चले गए रहा तो कोई भी नहीं है हमें तो इनसे इबरत लेनी चाहिए थी और जिसने ग़लत तरीके से ज़िंदगी गुजारी उसकी मौत भी इबरत का निशान बनती है हमें तो उससे सबक लेना चाहिए था और जिसने अच्छी ज़िंदगी गुज़ारी अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी तो उसका नमाज जनाजा ताम ता कयाम कयामत बताता रहेगा कि ज़िंदगी अगर हुजूर के साथ वफा करते हुए गुजारोगे ना तो बच्चा बच्चा गवाही देगा ये बंदा मरद मुजाहिद था कौन जानता था थासैन रिजवी साहब को ना आप ना मैं कोई भी नहीं जानता था लेकिन दीन के साथ वफा की हजूर के साथ वफा की जिंदगी इस्लाम के मुताबिक गुजारी मरने के बाद जब गए तो फिर लोगों को बता के गए फिर रब ताला ने ख़ुद लोगों के दिलों में मोहब्बत डाली तो जब हर चीज़ का इलम है एक इसी दौरान मुल्क के वजीर आजम भी फोत हुए परवेज़ मुशर्रफ साहब खादम सर रिजवी साहब भी इस दुनिया फ़ानी से रेहलत फरमाक है एक दीन का खादम था एक था हुजूर से वफ़ा करने वाला उधर था दुनियादार जिसका प्रोटोकॉल इतना होता था कि हजरत जी यहाँ से अगर गुजरने लग जाए तो दो दो घंटे रोड बंद हो जाते थे उसका नमाज़ जनाजा क्या था मरने के बाद उसकी कबर क्या है हर बंदा जानता गया लेकिन जो इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजार गया जो अपना सब कुछ मुस्तफ़ा के नाम कर गया वो हज़रत जी ज़िंदगी जहाँ वाँ कर गया इस दुनिया में भी नाम कर गया उस दुनिया में भी नाम कर गया जब सारी मिसालें सामने हैं तो क्यों यार ये स्टेटस के पीछे भाग रहे हो क्यों इस दुनिया के मालो दौलत के पीछे भाग रहे हो क्यों अपनी ज़िंदगी को तबाह कर रहे हो नहीं ये ये हमारी जिंदगी का मकसद नहीं है